हेलो दोस्तों, मैं निशा आप सबका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ अपने चैनल विजय निशा पर। तो दोस्तों, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल रहने वाली है। अगर आपके बच्चों को सर्दी जुकाम या तेज खांसी हो गई है और बच्चा काफी परेशान रहता है तो आप ये रेमेडीज जरूर यूज कर सकते हैं। इससे बच्चे को जल्द से जल्द लाभ मिलेगा। या फिर बदलते मौसम में आप अपने बच्चे को ठंड से बचाए रखना चाहते हैं तो आप ये रेमेडीज यूज कर सकते हैं ताकि उससे सर्दी खांसी जुकाम ना लगे। तो अब बात करते हैं हमारे पहले नुस्खे की। ये जो हमारी पहली रेमेडी है इसके बारे में जरूर आपने अपनी दादी या नानी से सुना होगा। अगर आपका बच्चा 6 महीने और 1 साल के बीच में है तो आप 3 मोटी लहसुन की कलियां ले लीजिए। अब आप उन्हें अच्छे से छील लीजिए। छीलने के बाद सुई धागे की मदद से उसे एक मोटे धागे में पिरो ले और उसकी एक माला बना ले। याद रखें कि आपको मोटा धागा ही लेना है। अगर आप पतला धागा लेंगे तो वो बच्चे की गर्दन पर चुभ भी सकता है। अब आप इतनी लंबी माला बना ले कि वो लहसुन की कलियां बच्चे की छाती तक आए। इससे क्या होगा कि जो ठंड है बच्चे की छाती में बैठेगी नहीं और वो सर्दी जुकाम और खांसी से बचा रहेगा। और 7 से 8 दिन के बाद जब वो लहसुन की कलियां सूख जाएं तो आप उन्हें फिर से बदल लें। आप दूसरी लहसुन की कलियां मोटे धागे में पिरोकर बच्चों को पहनाएं, क्योंकि कलियां सूखने पर एक तो उनका असर कम हो जाएगा, दूसरा वो नुकीली हो जाएंगी और बच्चे को चुभ भी सकती हैं। और आपको ये ध्यान रखना है कि वो लहसुन की कलियां बच्चे की छाती पर लगे तो आप उसे सभी कपड़ों के नीचे रखें। और अगर आपका बच्चा 1 साल से 2.5 साल के बीच में है तो आप 3 की जगह 7 लहसुन की कलियां डालें। तो ये तो थी हमारी पहली रेमेडी। अब बात करते हैं दूसरी रेमेडी की। ये जो दूसरी रेमेडी मैं बताने जा रही हूँ ये खांसी में काफी ज्यादा असर करती है। अगर आपके बच्चे को ज्यादा खांसी है तो आप इसका इस्तेमाल जरूर करें। तो ये रेमेडी बनाने के लिए आप सबसे पहले एक बर्तन में 2 चम्मच सरसों का तेल ले लें और उसे अच्छे से गर्म कर लें। उसके गर्म हो जाने पर आप उसमें आधा चम्मच अजवाइन डाल लें और साथ ही 2 लहसुन की कलियां छील कर उन्हें अच्छे से कूट लें और फिर उसके बाद उस उबलते हुए तेल और अजवाइन में डाल दें और तीनों को मिक्स करते हुए अच्छे से उबाल लें। अब आप इसे अच्छे से छान लें। अब इस तेल को आपको अपने बच्चे की छाती और कमर पर लगाना है। साथ ही आप इसे थोड़ा उसके गले और उसके माथे पर भी लगा दें। आपको इसका इस्तेमाल दिन में 2 समय करना है और रात के समय तो जरूर करना है। आप ये लगाकर बच्चे को सुला दें। अगर आपका बच्चा 6 महीने से 2 साल तक है तो आप इस तेल की थोड़ी सी मात्रा उसे लगाएं। पर अगर आपका बच्चा 2 साल से लेकर 7 साल के बीच में तो आप इस तेल की थोड़ी ज्यादा मात्रा उसे लगा सकते हैं। इस तेल के 2 से 3 इस्तेमाल में ही आपको काफी असर दिखाई देगा कि बच्चे की छाती खुल गई है, उसको खांसी में और ठंड में आराम लग गया है। अगर आप वीडियो देख लेते हैं और उसे लाइक नहीं करते तो मुझे ये समझ नहीं आता कि ये वीडियो आपके लिए काम की थी या नहीं थी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक जरूर करना। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले मिलते रहें। ध्यान रखें अपना और अपने बच्चों का। टेक केयर।